बहुत जोरों की भूख लगी है, मुझे कुछ खाने को दे दो। अरे सुनो। अरे बाप रे, ये क्या, भागो। अरे अब तो भूख लगने लगी है, पेट भी गरम गरम लगने लगा है, जलन होने लगी है। अगर मैं नहीं खाऊंगी तो ऐसे ही भूखी मर जाऊंगी। मुझे जाना होगा, अब इन गांव वालों के घरों से चुराना होगा, मवेशियों को चुराना होगा, बकरी को, मुर्गी को, बत्तख को, तभी कुछ हो पाएगा।